बच्चों, ये देखो, यहाँ पर तो हमारे सारे रेसिंग कार और हमारे मिलिट्री जीप और बहुत सारे कार्स हैं यहाँ पर तो। अरे ये लोग कहाँ जा रहे हैं? अरे बच्चों, इनके साथ तो ट्रैक्टर भी है और ट्रैक्टर के साथ तो कंस्ट्रक्शन ट्रक भी है बच्चों, ये देखो। और हमारा पिंक वाला ट्रक भी है। लगता है आज ये लोग घूमने जा रहे हैं। और ये कहाँ है? ये तो हमारा सेंचुरी एक्सप्रेस है लगता है। ये देखो, इसमें तो लिखा हुआ है सेंचुरी एक्सप्रेस। चलो हम सेंचुरी एक्सप्रेस को शुरू करते हैं। अरे सेंचुरी एक्सप्रेस तो टनल के अंदर से पार हो रहा है, ये देखो। ये हमारा सेंचुरी एक्सप्रेस तो बहुत फास्ट चलता है और उसके पटरी भी हिल रही Please है, like, देखो। share and अरे हमारा subscribe. सेंचुरी एक्सप्रेस तो टनल पार कर रहा है और ये टनल तो लगता है ऊपर से हमारे गाड़ियां पार होंगी, ये देखो। हमारा सेंचुरी एक्सप्रेस तो बहुत फास्ट मूव करता है, ये। चलो अब एक एक करके हम गाड़ियों को उस पार लेकर चलते हैं। ये हमारा येलो कार तो चला गया उस पार। चलो अब किसकी बारी है? अब रेड कार की बारी है। चलो रेड कार को जल्दी से ऊपर लेके चलते हैं। ये हमारा रेड कार भी पार हो गया है। ये हमारा मिलिट्री जीप जा रहा है। हमारा मिलिट्री जीप तो 4x4 है, ये तो आराम से पार हो जाता है। ये हमारा ग्रीन रेसिंग कार भी जा रहा है। हमारा ग्रीन रेसिंग कार भी पार हो गया। ये हमारा डॉग जा रहा है Please बच्चों, like, ये देखो, share हमारा and डॉग भी subscribe. पार हो गया। ये अब हमारा ट्रैक्टर की बारी है। ये देखो, हमारे ट्रैक्टर तो बहुत फास्ट चल रहा है। हमारा ट्रैक्टर भी पार हो गया और हमारा कंस्ट्रक्शन ट्रक भी पार हो गया बच्चों। ये अब हमारे पिंक ट्रक की बारी है। ये हमारा पिंक ट्रक भी पार हो गया, सबके सब पार हो गया बच्चों। Subscribe for more content.